ये दोनों बिल्लियां बहुत मेहनती हैं, दिन भर खेलती रहती हैं और मिलकर अमरूद की खेती करती हैं। उसमें पानी डालती हैं। धीरे धीरे अमरूद का पेड़ बड़ा होता चला जाता है। लेकिन एक दिन एक हरामी बंदर अमरूद के बगीचे में आता है और अमरूद तोड़कर बर्बाद कर देता है। तभी सफेद बिल्ली उसे देखती है और बंदर के पास चली जाती है और बंदर से लड़ जाती है। बंदर ताकतवर होने की वजह से सफेद बिल्ली को मारकर भगा देता है। सफेद बिल्ली काली बिल्ली के पास जाती है और सारी बात बताती है। फिर दोनों आती हैं, बंदर को मारकर जमीन पर गिरा देती हैं और बंदर दुम हिलाकर भाग जाता है।